आज तो मेरी शादी है पर मेरा पति कहाँ है। आज इसकी शादी है लेकिन इसका पति अभी भी सो रहा है। मुझे तो शादी में जाना था। मैं कहाँ हूँ? मैं अभी तक दुकान पर ही हूँ। नहीं, मुझे शादी में जाना चाहिए। आज मेरी शादी है। पता नहीं मेरी किस्मत मुझे कहाँ ले जाएगी। अरे चलो, मेरे बेटे की शादी है आज। आज तो मैं भर के शॉपिंग करूंगी। अरे मजा आ गया। घर पर कोई भी नहीं है। चोरी करने में आज तो मजा आएगा।